ओए उल्टे हाथ से नहीं खाते। शैतान को लगता है उल्टे से खा। चुप रहे, ऐसा कुछ नहीं होता। अभी देखना आगे क्या होता है। अरे ये तो भूत बन गई लाल। हाँ, ये तो सच में शैतान को लग रहा ये तो है। भूत जैसा मैं कर रही मोमोज हूँ खा वैसे ही रहा कर है। रहा है। आइडिया, ये रही लाल चटनी भर भर के। अब इसे मैं खा जाती हूँ। ये तो ये भी खा गया। कितनी मिर्ची है। हाँ, अब पता चलेगा तुझे बच्चों। उल्टे हाथ से नहीं पीऊंगी इस पानी को मैं। इसको मैं ये सुलटे हाथ से जोन खा रहा है पीऊंगी। जो और तू जोन तो कर सिर्फ रहा खा है। सकता है ना, पी नहीं सकता। गाइस वीडियो अगर मिर्ची अच्छा लगे तो राहत मिली। प्लीज लाइक करें, झेल अब चैनल को मिर्ची सब्सक्राइब कर दें। झेल। ये कहाँ फंस गया।